भाई ये क्या था, मैंने लाइफ में आज तक इतनी बड़ी छिपकली नहीं देखी। दिल रुक गया था मेरा वहां पे। बट फिर यही तो मजा है ट्रैवल का, कुछ अनएक्सपेक्टेड हमेशा मिल ही जाता है। खैर आगे बढ़ते इन इनसेन व्यूज के साथ और अब एंटर करते इस आइकॉनिक केव में। वैसे तो मैं यहाँ सेकंड टाइम आ रहा हूँ, बट वो कहते हैं ना हर बार का एक्सपीरियंस एकदम अलग, एकदम मैजिकल होता है। मैं अभी कुछ वैसा ही फील कर रहा हूँ। पूरा अंधेरा, टूटे हुए रास्ते, गड्ढे और उनमें भरा पानी। बोले तो प्योर थ्रिल, प्योर एडवेंचर। हर कदम पे एक्साइटमेंट और मिस्ट्री। बस यही है मजा ट्रैवल का। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो में आने वाला है वाटरफॉल का डिटेल मोटोव्लॉग, तो सब्सक्राइब कर लो।